असली लड़का हमारे कॉलेज का क्या कर रहा है ये हमारा चित्र सिंह। इन दोनों का है ना सब्जियों की वजह से इन दोनों का झगड़ा हो गया। ये ना खाना नहीं बना था इसलिए वो है ना इससे नाराज है। बोल दिए हमसे लड़ने की किसी की औकात नहीं है। पहले से कमजोर है तुझे तो मैं उठा दो बिकॉज आई एम वॉचिंग ऑन इंस्टाग्राम रील विच रील दिस रील हेलीकॉप्टर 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 ओह हेलीकॉप्टर दिल्लू ने इसको उठा दिया।